नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का हमारे YouTube चैनल ऑल नॉलेज इंफॉर्मेशन में स्वागत है। इस चैनल के लिए मैं राजकुमार चौरसिया। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि अपने नाम की रिंगटोन कैसे बनाएं। फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा। तो हम आज आप सभी को बताएंगे कि बिना किसी वेबसाइट पर गए हुए ईजिली आप अपने नाम की रिंगटोन कैसे क्रिएट करें। मैं पूरी स्टेप्स में आपको बना के डाउनलोड करके और प्ले करके दिखाऊंगा फ्रेंड्स। इसके लिए फ्रेंड्स हमें जाना होगा प्ले स्टोर में। हम प्ले स्टोर ओपन करते हैं। MX Player. Home. Play Store. Play Store. Selected for you. प्ले Heading. स्टोर में हमें सर्च करना फ्रेंड्स FDMR, कैपिटल FD फॉर डॉग मीन्स MR। ओनली 4 वर्ड Signed in आपको as सर्च voice करना है। मैं आपको search. दिखाता हूँ सर्च करके। Search for apps and games. वैसे मेरे फ़ोन में सर्च भी है, लेकिन मैं आपको दिखाता हूँ। D. F. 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 S. D. D M. M M. E. R. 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 Search button. सर्च पे हमने क्लिक Keyboard किया hidden. फ्रेंड्स। देखिए सबसे फर्स्ट में आपको ये मिलेगा। App. FDMR. देखिए Voice search. ये App. FDMR Cool Guruji tools installed. In यही list. एप्लीकेशन का नाम है FDMR। Double इसकी tap to पहचान के लिए activate. कूल Double tap and hold गुरुजी to long press. टूल करके है इंस्टॉल। इसके बाद भी आपको ऐप मिलेगा FDMR का, लेकिन आपको यही डाउनलोड करना है। इसका रेटिंग भी ज़्यादा है, मैं आपको दिखाता हूँ। Details for क्लिक app. किया, FDMR. आगे देखिए Navigate up. More options. Contains ad. Image of app or FDMR. Cool Guruji. Uninstall. अनइंस्टॉल ओपन, क्योंकि मैं ऑलरेडी अपने Double फ़ोन tap में to डाउनलोड activate. करके रखा हूँ फ्रेंड्स, इसलिए हमें ओपन करने के लिए दे रहा है। आपको इंस्टॉल करने के लिए देगा, तो आप इंस्टॉल कर लीजिएगा। What's fixed? What's new? More results for developer contact. Expand. FDMR app creates finds free personalized name ringtones for mobiles. List. देखिए ये बता रहा है कि आप पर्सनलाइज रिंगटोन किसी भी नाम से चाहें तो आप About this app. यूज Heading. कर सकते हैं। ठीक, Double tap. मैं इसको More ओपन results करता for हूँ। what's bug fixed. Open button. ओपन पे क्लिक Double किया। tap to activate. FDMR. आपसे कुछ परमिशन मांगेगा, तो इसको आप अलाउ कर दीजिएगा फ्रेंड्स। मैंने अलाउ कर दिया। डायरेक्ट ये खुलना है। FDMR name ring me. देखिए How to make ringtones. देयर हाउ टू मेक रिंगटोन लिख रहा है। There are 2 ways to do it. दे आर 2 वेज कि आप 2 तरीके से रिंगटोन पा सकते हैं। देखिए 1. Make a ringtone. 1 Link. पहला मेक रिंगटोन, Double tap to रिंगटोन activate. बनाएं। Links available. यहाँ से You आप swipe up then right to view. यदि आपको सर्च करने पे उस नाम का रिंगटोन नहीं मिलता है, तो आप यहाँ से बना सकते हैं फ्रेंड्स। दूसरा है Tilde or और search ringtones. सर्च रिंगटोन। मैं आपको Double tap to पहले activate. Links सर्च available. रिंगटोन में You से swipe up then दिखाता right to हूँ, view. उसके बाद आपको बनाने का भी मैं प्रोसेस दिखाऊंगा फ्रेंड्स। Our new apps. ठीक, 2. Search ringtones. सर्च रिंगटोन पर हमने क्लिक किया। Well, it's easy. Just how to find me. फ्रेंड्स मैं आपको Button. दिखाता हूँ FDMR. Download name ringtone. Download high quality MP. पीछे से। Mobile ringtones. Web view. आगे सर्च Button. किया। Me. 7. Edit box. Enter first name. एंटर फर्स्ट Edit नेम। options available. You swipe up एग्जाम्पल then. थ्रू जैसे Button. How to find ringtones. बता रहा हाउ टू Heading. फाइंड रिंगटोन। Well, it's easy. Well, it's easy. Examples. एग्जाम्पल Heading. दे रहा है, देखिए जैसे 1. नाम सबको Lovely. दे रहा है। लवली, 2. Abhi. अभी Kalish. इसी नाम से, Link. मतलब एग्जाम्पल ही। आप Double tap फर्स्ट to नेम आपको पूरा नेम डालना है, फुल नेम। Lovely. फर्स्ट नेम मीन्स फुल नेम। Well, how to button. Edit box. Enter first name. एंटर फर्स्ट नेम हमने डाला। English. यहाँ पे QWERTY किसी का नाम keyboard मैं shown. डालता हूँ। मैं विजय डालता हूँ सर। Capital V. Capital V. I. B. N. J. J. A. T. Y. वाई विजय डाला। आगे से आप करेंगे। Button. देखिए यहाँ पे बोल नहीं रहा है, इस Activate. तरह से बस बोल रहेगा। आप पहचान लेंगे, तो आप सर्च पे डायरेक्ट कर सकते हैं। मैं Editing. VJ. देखिए इसके आगे Button. इस पे क्लिक किया। Keyboard hidden. न्यू पेज हमारा ओपन हो रहा है फ्रेंड्स। हम आगे सर्च करते FDMR. हैं। Download name ringtone. Download high quality MP. 3. Mobile ring button. आगे Me. 7. XVZQ. Edit box. Enter first name. यहाँ नेम आप डाले थे, वही दिखा रहा था। यहाँ नेम Double दिख tap रहा to है। VJ आगे name ringtones. विजय नेम रिंगटोन हेडिंग VJ. विजय। Go to download. मेरा गो Link. टू डाउनलोड यहाँ से Double tap एक to कई activate. कैटेगरी आ Links गया available. है। You swipe up then go to download. VJ question mark. विजय क्वेश्चन मार्क Go to लिखा है। VJ. विजय Go to यहाँ download. भी VJ. विजय, सब Go to विजय नाम से download. आया है। VJ Tumor. विजय Go कुमार, to download. VJ Kolaker. विजय Go कलाकार, to VJ Kuner. विजय कुमार, VJ Chuhan. देखिए विजय चौहान, सब नाम यहाँ पे VJ Rad. विजय राज। तो आपको जिसमें कैटेगरी का डाउनलोड करना है आप उस पर क्लिक VJ करेंगे। मैं सबसे फर्स्ट पे आपको Go to दिखाता download. हूँ। VJ. सेम VJ name. प्रोसेस वही है फ्रेंड। Edit box. Enter. देखिए। VJ name ringtone. विजय नेम VJ. रिंगटोन, Go to download. गो टू डाउनलोड पे हमने क्लिक किया। ये ओपन हो रहा फ्रेंड्स, नया पेज।
दिखा दो मैं आपको। 404. Page not found. FDM. Edit options available. Use swipe up then right to view. Close. Oops. 404. Not found. Sorry, an error has occurred. Requested page not found. इसको नहीं है फ्रेंड्स, कोई पेज इसको नहीं है, इस साइड की प्रॉब्लम है। मैं आपको अगला दिखाता हूँ। Go to download. VJ. नहीं था। Go to download. VJ quick. Go to download. दूसरे वाले पर से जाते हैं फ्रेंड्स। दूसरा ओपन करता हूँ मैं। ओपन हो रहा दूसरा, देखिए ओपन हो रहा। Sorry, an error has occurred. You इसमें can नहीं आ try रहा these है। ringtone makers listed below. Name ringtone make. Close. Edit box. Close. Enter your name. इसमें इस नाम को नहीं मिला आपको, ये बनाने के लिए मैं अभी आपको बनाने के बताता हूँ। चलिए मैं दूसरा नाम डाल के दिखाता हूँ। इस नाम का लिस्ट तो आ रहा है लेकिन फ्रेंड्स बन नहीं रहा है, मिल नहीं रहा है। रिंगटोन यानी रिंगटोन है नहीं। Well, it's easy. Just type your example. कोई नहीं, मैं दूसरा नाम डाल के दिखाता हूँ आपको। VJ. VJ. English. Backspace. डिलीट इसको करना है, Editing. बैक कर Keyboard देंगे, hidden. ऑटोमेटिक डिलीट हो जाएगा, वरना आप डिलीट भी कर सकते हैं क्लिक करके। 4. Scope. 2. Search ringtone. Tilde. 2. सर्च रिंगटोन पे हमने क्लिक किया फ्रेंड्स। FDNR. Download name ringtone. Download high quality MP. 3. Mobile button. इस पे लोग रिंगटोन नहीं डालें। Edit box. Enter first name. फर्स्ट नेम में English. Us. QWERTY keyboard shown. मैं डालता हूँ राज। Capital E. मैं यार रवि डालता Capital हूँ। R. Capital A. B. B. I. रवि डाला फ्रेंड्स, Button. सर्च किया, Keyboard hidden. देखिए आगे। FDNR. Download name ringtone. Download high quality MP. 3. Mobile ring. Me. 7. Edit box. Button. Ravi name ring. Ravi. रवि, Go to download. रवि नाम से Ravi शो कर name रहा है। ringtone. रवि Go to down. मैं Ravi. फर्स्ट Go वाले to पे क्लिक download. करता हूँ, क्लिक किया, ओपन हो रहा We है। had. Name देखिए ringtones क्या for दे रहा है Ravi. आगे, आपको स्वाइप करेंगे तो Double tap to we have. Name ringtones for Ravi. We have All. 8 Mobile tunes are available here for ringtone free to Ravi। download. Ringtone format is MP. 8 You can नाम use it से on any Android or normal mobile devices. क्या आप तरह 8 नाम आपको मिल रहा है, रवि नाम से रिंगटोन मिल रहा है। 8 रिंगटोन और MP3 में है, आप किसी भी एंड्रॉइड में यूज कर सकते हैं। आगे स्वाइप करिए, Ravi. Save ringtone click. देखिए रवि सेव रिंगटोन क्लिक। आगे Ravi. रवि, Father's Day special. ये फादर डे स्पेशल पे है। Right square bracket. राइट स्क्वायर ब्रैकेट से कुछ करिए, TH June. क्योंकि 20 जून को फादर डे होता है, वही शो कर रहा है फादर डे के स्पेशल पे है। Close. Close. Button. Preview. प्रीव्यू बटन दे रहा Double है। tap to activate. आगे Close. Button. Edit background song. एडिट बैकग्राउंड Double साउंड, tap अभी to मैं आपको activate. दोनों का फीचर बताता हूँ। पहले क्लोज पे हम करेंगे Close. इसे प्रीव्यू, Button. Preview. प्रीव्यू पे हम करेंगे Double tap to फ्रेंड्स तो activate. हमारा रिंगटोन बजने लगेगा। मैं आपको दिखाता हूँ, क्लिक किया, Ravi, please pick up the phone. Ravi, please pick up the phone. अब हम पॉज कर दिए फ्रेंड इसी पे। आगे Close. Button. Edit background song. एडिट बैकग्राउंड Double साउंड, tap to इस activate. पे हम आपको क्लिक करके दिखाते हैं। यदि आप चाहें बैकग्राउंड साउंड इसके पीछे जो गाना बज रहा था उसको आप चेंज कर सकते हैं। ठीक, Select message after your name. Ravi. Edit box. देखिए Your आप name. देखिए यहाँ पे Maximum. एक हम सब स्वाइप करेंगे, देखिए सब शो Selected. कर रहा है। Collapsed. English. इंग्लिश में Your हमारा language. बोल रहा था, Name ringtone maker. लैंग्वेज Your इंग्लिश में। collapsed. Selected background music. बैकग्राउंड Play. म्यूजिक देखिए हमारा ये सिलेक्ट है, ये सिलेक्ट है। प्ले पे हम दिखा, Collapsed. Your selected song. अब यहाँ Menu दे pop-up रहा button. योर सिलेक्टेड सॉन्ग, इस पे हम क्लिक करेंगे, इसमें से आप जो चाहे वो ले सकते हैं। iPhone. आईफोन का Nokia है, Android. नोकिया एंड्रॉइड, Xiaomi. Xiaomi, Romantic guitar. रोमांटिक गिटार, Sony stereo. सोनी स्टीरिया, Phone bell. फोन बेल, Google. गूगल, Android. एंड्रॉइड, Show more ringtones. शो मोर रिंगटोन, इतना ऑप्शन है। Phone bell. तो मैं आपको शिफ्ट करके Sony दिखाता stereo. हूँ, Romantic guitar. Xiaomi. Sony stereo. Romantic रोमांटिक guitar. गिटार पे दिखाता हूँ, क्लिक किया, FDNR. Collapsed. इससे कैसा Play. गिटार का बजेगा ये आप यहाँ देखिए। यहाँ बजेगा इस नाम से। मान लीजिए हमको गिटार सेव करना है, Collapsed. Maximum. Your name. यहाँ मेरा Ravi. नाम सही कर रहा Select है। that. Collapsed. Please pick up the phone. अब यहाँ प्लीज Menu पिकअप द pop- फोन है, यदि हम चाहें चेंज Check. कर Please सकते pick हैं। up the. Someone is calling you. एक मिनट चाहे मैं फिर वहाँ गिटार FDNR. Collapsed. बैकग्राउंड म्यूजिक बज रहा है, उसको पॉज कर Maximum. दो, Play. Selected. Play. खत्म हो गया। ओके, Your name. Ravi. Select. Collapsed. Please pick up the phone. इसमें आप कोई भी ऑप्शन चुन सकते हैं। प्लीज पिकअप द Check. फोन ऐसे है, Please pick up. Someone is calling someone you. is calling you चुन सकते You have a हैं। call. You have call, Your phone is ringing. your phone is ringing। Add your custom और message. आप इस पे क्लिक करके अपना कुछ और भी डाल Double tap सकते to हैं। आप इस toggle. पर क्लिक करेंगे तो, लेकिन मैं Your phone is ringing. You have a someone is call. calling Someone is करता हूँ। calling you. someone is calling you पे क्लिक किया, FDNR. Collapsed. Someone. Create. क्रिएट पे हम क्लिक कर देंगे, हमारा ये हो जाएगा।
देखिए क्रिएट पे क्लिक किया, देखिए फ्रेंड्स वही आ Step गया। 1. Enter your name. For example, DJ ringtone maker. ये बता रहा है Step. आपको बनाने के Step. पीछे। Our name. Click about DJ ringtone. Download. Total time 0:20. Elapsed time. देखिए Play. फ्रेंड्स ये हमारा बन चुका है। Audio. पीछे Robbie, your दिखाएगा भी create. योर रिंगटोन। Robbie, your ringtone is ready. देखिए रवि और Audio. रिंगटोन Play. रेडियो देखिए। Ravi, someone is calling you. देखिए फ्रेंड्स बन चुका है रिंगटोन। Elapsed time. Total time. बता रहा है कितने मिनट का है, कितने क्या है। Mute. म्यूट, Show more media फुल controls. मोड मीडिया कंट्रोल, डाउनलोड। Link. यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, यहाँ से डाउनलोड। DJ ringtone maker. Download. Toma. ये तो ये प्रोसेस था कि आप अपना ऐड करके एडिट करके Step 1. कर Enter your सकते name. हैं। इतना आपको एडिट अगर नहीं करना है फ्रेंड्स, डायरेक्ट वैसे बनाना चाहते Max हैं Robbie. Toma. देखिए, Select message after your name. तो आप डायरेक्ट वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे जो शो करा उसी को एडिट Save करना ringtone चाहते हैं। देखिए जैसे Robbie. Father's Day special. Right फादर डे square. स्पेशल पे ये शो कर रहा था। Close. Toma. ये मैं आपको सुना देता हूँ जो आपको मैं बता रहा था। Please pick up the phone. ये रिंगटोन, Close. Toma. Button. Edit background एडिट sound. बैकग्राउंड साउंड, आगे देखिए Save ringtone. सेव रिंगटोन Toma. का Link. ऑप्शन Robbie, दिया है। please pick up the phone MP. रवि प्लीज पिक अप द Double फोन, tap ये to था। activate. Links available. Use इसको आप swipe up जब then right to क्लिक view. करेंगे सेव वाले पहले ये Save ringtone. सेव रिंगटोन Toma. पे Link. आप Robbie, यहाँ please से pick up डाउनलोड the कर सकते हैं। या आगे मैं आपको अगला Save दिखाता हूँ। ringtone. देखिए अगला भी रिंगटोन शो कर रहा है। Robbie. देखिए Yoga Day special. देखिए योगा डे स्पेशल पे रवि Right का square रिंगटोन है। bracket. 21. एक Same किस्म jump. को होता है। Close. Toma. क्लोज पे Button. मैं क्लिक करूँगा, Preview. ये भी चलने लगेगी। देखिए क्लिक किया, Ravi, please pick up the phone. मान लीजिए फ्रेंड मुझे यही डाउनलोड करना है अगर योगा डे का। Close. Toma. Button. तो Edit background यहाँ भी sound. एडिट बैकग्राउंड साउंड भी हम Double चाहे tap to कर सकते हैं। activate. आगे देखिए Save ringtone. सेव रिंगटोन पे हमने क्लिक किया, ये क्रोम से आपको ले Progress जाएगा। bar. Chrome. Home. Open Button. हो रहा है। Choose where to download. There are Robbie, tools where please to pick up the download. phone DB. 46. आगे Drop down list. Downloads. डाउनलोड, Not checked. Don't show again. Checkbox. इधर नॉट Double चेक tap to डोंट toggle. शो अगेन, Cancel. कैंसिल, Download. डाउनलोड पे हम क्लिक करेंगे। Chrome. Home. Button. Robbie, please pick up the phone DB. तो फ्रेंड्स डाउनलोड हो रहा है। FF. अभी मैं आपको ये सुना दूंगा अपने F. फाइल मैनेजर से। 871. C. इसी तरह से फ्रेंड्स आप चाहें तो किसी भी कैटेगरी के, वो अपने जितनी कैटेगरी दे रही थी रवि नाम की, आप किसी भी कैटेगरी में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। बस अंतर ये होगा किसी में देगा सेव रिंगटोन और किसी में डायरेक्ट डाउनलोड का लिंक देगा। इसी थ्रू कर सकते हैं आप डाउनलोड। मैं आपको देखता हूँ कि ये डाउनलोड हमारा हुआ है या नहीं नोटिफिकेशन में, इसको मैं आपको सुनाता हूँ कैसे होगा। Your connection to this F. 8. More options. Robbie. Close. Button. इसके रवि Robbie, please pick up the phone DB. 46. F. 7. FF. मैं यहाँ देखता 59,630. हूँ डाउनलोड होने में 6. दिखाएगा। Ba. 871. C. 4. C. 2. F. Close. Button. नहीं Double सुन tap. फ्रेंड, हम नोटिफिकेशन खींचते हैं। Notification shade. Me. Collapsed. WhatsApp. Silent notification. Chrome. 822. देखिए AM. Robbie, please pick up T. MP. 3. Download complete. डाउनलोड कंप्लीट हो चुका है। 715.55. इतने में बिका, कहाँ मिलेगा मैं आपको ये भी दिखाता हूँ। मैंने बैक किया फ्रेंड, Alert FD. Home. बैक किए, One U. Apps. हम App जाएंगे screen. अपने फाइल Page. मैनेजर में। Search. My Geo. My music. My phone. हमारे फाइल में अपने ऐप है, My phone. इंटरनल मेमोरी में Internal storage. जाएंगे। देखो, Android. यहाँ डाउनलोड As record- फोल्डर मिलेगा आपको एक। Snap2. May. Pictures. Jump. All. As DCIM. डाउनलोड, Document. Download. डाउनलोड में है फ्रेंड्स। अब देखिए यहाँ पे जो भी डाउनलोड होगा 2021. ये मेरा Admission brochure. डॉक्यूमेंट हो रहा Eligibility है। criteria. FDNR. MR Rajkumar E. देखिए पहले FDNR. का है 1.0. Konkul Giroji Android APK. John. 18530. MR Rajkumar. Audio Rajkumar. MR Rajkumar. Audio RV. डाउनलोड करके रवि के नाम से ये है, देखिए क्लिक किया, Ravi, please pick up My the music. phone. My music. Double tap to activate. Ravi, please pick up the phone. देखिए फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आपको इस तरह से समझ में आ गया होगा। अब मैं दूसरा प्रोसेस आपको बताता हूँ कि आप कैसे खुद बना सकते हैं इसी नाम से। Home screen. Page. देखिए Apps. मैं Page. इस ऐप को ओपन Samsung Pay करता हूँ Mini. फ्रेंड्स, Pay. Contacts. Facebook. FDNR. ओपन किया, FDNR. FDNR named me. 7. आगे How देखिए to make. There are two ways. 1. Make a ringtone. मैं रिंगटोन जो Toma. दिया था, Link. मैंने आपको ये प्रोसेस Double नहीं tap to बताई थी, activate. Links तो मैं क्लिक करता हूँ, क्लिक किया, FDNR MP. Me. Name ringtone. Your name. Edit box. इसमें नेम Enter मांग name. रहा है, हम जो नेम डालना चाहते English. हैं Us. मैं QWERTY कोई नेम keyboard डाल देता shown. हूँ। ठीक, नेम में सुनील डालता हूँ जैसे। Capital S. Capital F. U. U. B. N. N. O. I. I. L. क्लिक किया, L. नाम डाल दिया, Select देखिए message. सुनील, Editing. Sunil.
Select message. मेरा सिलेक्ट मैसेज, आप उसके बाद में क्या बोलना चाहते हैं? Collapse. Someone is calling you. Someone is calling you है, someone is calling you, आपको कुछ लोग Someone कॉल is कर calling रहे you. हैं। आगे देखिए, Your phone is ringing. your phone is ringing, ये भी आप डाल Please pick up सकते the हैं। phone. Please pick up the phone, यहाँ पे कई ऑप्शन Your हैं। wife is calling. देखिए, Your dad is calling. your dad Your is girlfriend is calling. जिसके नाम से आप बनाना चाहते हैं वो डाल सकते हैं। तो आगे आपको क्या होगा कि उसके नाम पे सेट कर देंगे रिंगटोन, आगे फोन आपको ऑटोमेटिकली पता Your boyfriend is calling. You've an urgent call. Your boss is calling. AAP ka call I hi. AAP ka phone baj rata. Alert your girlfriend is calling. Alert your wife is calling. तो मैं Alert your आपको mother ये is दिखा calling. देता हूँ। AAP की John ka call AA. Please attend the call. देखिए इतना रिंगटोन आपको है, तो मैं इस पे Please करता attend the हूँ call. प्लीज अटेंड द कॉल, मैं चूज कर लिया। FDMR. Collapsed. Please देखिए। attend the background music. बैकग्राउंड म्यूजिक Check. iPhone. आईफोन पे सेट है, Keyboard hidden. Check. Not आईफोन check. हटा के James. गिटार लगा Not देना check. है, TikTok clock. लेकिन यहाँ पे Not check. कुछ ऑप्शन नहीं Remix दे रहा tune. है। रिमिक्स ट्यून दे रहा है, Not check. James Bond. जेम्स बॉन्ड है, वो सब नहीं देगा। Not check. गिटार Truck लगा horn. है। Create ट्रक ringtone. हॉर्न, ये ट्रक हॉर्न Not है, check. Truck horn. इस पे भी हमको नहीं करना है Disclaim. क्लिक। Create. मैं आईफोन पे Not रहने देता हूँ फ्रेंड, Not check. iPhone. Check. आईफोन पे क्लिक Not है। check. James Bond. आगे देखिए Not, क्रिएट का not ऑप्शन आपको check. देगा, Truck horn. Create ringtone. क्रिएट रिंगटोन, इस पे क्लिक किया हमने। आगे आपको स्वाइप करके दिखाता हूँ, FDMRMP. Me. देखिए Name ringtone. नेम रिंगटोन, Share. शेयर, Audio. Audio. Elapsed time. 0 hours. Total time. 0:15. देखिए 15 सेकंड का है बता रहा है, Play. प्ले करके आपको दिखाता हूँ। Please attend the call. ये फ्रेंड इस तरह से आप रिंगटोन बना भी सकते हैं। वहाँ पे जितना भी बैकग्राउंड म्यूजिक दिख रहा था आईफोन करके, जो भी आप उसको अपना चेक कर सकते हैं, चूज करके बनाने के बाद ही होगा। आगे देखिए, Elapsed time. 0. Total time. आप यहाँ डायरेक्ट किसी को शेयर कर सकते हैं। Mute. म्यूट, Show more media शो controls. मोर मीडिया Your कंट्रोल, ringtone. Show more media control. Double tap to activate. Download media. Download media. Download. आप यहाँ से Menu इसको भी item. डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड Download मीडिया media. करेंगे Button. तो वो डाउनलोड Your होगा। ringtone have been generated. जरा आगे योर रिंगटोन हैव बीन जनरेटेड, Save ringtone. सेव रिंगटोन पे आप Link. क्लिक करेंगे, Just click the save ringtone. क्लिक कीजिए से Please attend देखिए the call. Web view. Pause. But elapsed. Pause. पॉज कर दिया। Elapsed. Total. 32. Mute. But show more media. Web view. Play. Button. Elapsed. Total time. 32. % Video. Mute. Button. Show more media control. शो मोर Double मीडिया tap to कंट्रोल, act. Download media. यहाँ Download. से आप डाउनलोड Download कर media. Button. क्लिक किया। 5. % देखिए हमारे Progress क्रोम bar. पे ले गया फ्रेंड से। Please attend the call. नेटवर्किंग इशू फ्रेंड, Pause. Elapsed time. काम नहीं कर रहा थोड़ा Elapsed. नेटवर्किंग इशू है, Total. इसी तरह से लेकिन फ्रेंड डाउनलोड होगा। Show more media. Home. उम्मीद Button. करता हूँ आपको Connection is ये secure. Site वीडियो information. बहुत ही अच्छा Button. लगेगा। Double tap to यदि activate. वीडियो Double tap and hold पसंद to आए long तो press. प्लीज़ वीडियो को लाइक तथा चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, जिससे हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। तथा नोटिफिकेशन को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कर दें। इस एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा, आप वहां से भी अथवा प्ले स्टोर से भी FDMR रिंगटोन डालकर डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद फ्रेंड्स, वीडियो कैसी लगी इसके बारे में अपना कमेंट अवश्य दें। Notification. HTTPS://